उस दिन से ट्यूनी और बेला असंभावित दोस्त बन गए। ट्यूनी ने नई जगहों की खोज जारी रखी, लेकिन उसने घास के मैदान में भी समय बिताया, इसके कोमल आलिंगन में छिपी कहानियों की खोज की। और जब भी ट्यूनी बेचैन या खोई हुई महसूस करती थी, तो वह बेला से सांत्वना मांगती थी, जो उसे बुद्धिमान सलाह देती थी और उसे उन सरल खुशियों की याद दिलाती थी जो उसकी पहुंच में थी। साथ में ट्यूनी और बेला ने एक दूसरे को संतुलन, कृतज्ञता और उन अनंत आश्चर्यों के महत्व के बारे में मूल्यवान सबक सिखाया जो उन लोगों की प्रतीक्षा कर रहे थे जो उन्हें देखने के लिए तैयार थे। उनकी दोस्ती परवान चढ़ी और उस सद्भाव का एक सुंदर उदाहरण बनी रही जो जीवन की विशालता में दो बहुत अलग आत्माओं के बीच पाया जा सकता है। तो दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।